दोस्तों इस वीडियो में हम स्टेप बाय जानेंगे कि किस तरीके से रेलवे ट्रैक को जोड़ा जाता है। सबसे पहले हम लोग क्लीनिंग करते हैं, उसके बाद इस तरीके का मोल्ड को सेट करते हैं। फिर मोल्ड को स्पेशल टाइप के मिट्टी से लूटिंग किया जाता है। फिर एक बकेट जैसा दिखने वाला बेस्मराइजर में आयरन का मेटल पाउडर यूज करते हैं। लूटिंग के बाद पेट्रोल से हीटिंग किया जाता है। उसके बाद बकेट को ट्रैक पे सेट करके आयरन ऑक्साइड और एल्युमिनियम का हाईली एक्सोथर्मिक केमिकल रिएक्शन करते हैं। दोस्तों उसके बाद बकेट को हटा करके हाइड्रोलिक मशीन से कटिंग किया जाता है। उसके बाद लास्ट में ग्राइंडिंग करके फिनिशिंग किया जाता है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें।